हाय गाइस, फैक्ट नंबर 1। मारियो गेम में जो मारियो अपने सर से पत्थर नहीं तोड़ता बल्कि अपने हाथ से तोड़ता है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? फैक्ट नंबर 2। एक ऐसा इंसान जिसको 68 साल तक हिचकी बंद ही नहीं हुई, उसका नाम चार्ल्स ऑसबॉर्न था। दरअसल उसे 1922 से 1992 तक हिचकी आई। उसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज हो गया है। डॉक्टरों ने कहा कि उसे अब तक 430 मिलियन हिचकी आई होगी।